उज्बेकिस्तान सरकार ने आरोप लगाया था कि भारत में बनने वाले कफ सिरप के इस्तेमाल करने की वजह से उनके देश में 18 बच्चों की मौत हो गई। सिर्फ नोएडा की कंपनी मेरियन बायोटेक ने बनाया था। कंपनी ने डॉक 1 मैक्स टैबलेट और सिर्फ उज्बेकिस्तान भेजा गया था। यहां से सैंपल लेकर जांच के लिए भेजे गए थे। सैंपल फेल होने पर गाजियाबाद ड्रग इंस्पेक्टर की ओर नोएडा के थाना फेज 3 में मुकदमा दर्ज कराया गया। इसके बाद पुलिस ने एक्शन लेते हुए 3 लोगों को गिरफ्तार किया है। हालांकि कंपनी के ओनर अभी फरार है।